आईएमडी के अनुसार दिल्ली में तेज हवाओं संग हल्की बारिश होने की संभावना है और बिहार, यूपी, झारखंड समेत कई राज्यों में भी जल्द मौसम बदलने वाला है। आईएमडी का कहना है कि यूपी में अगले 3 से 4 दिन बारिश होने का अनुमान है, जिसके लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में अगले 3 दिन तक कई जगहों पर बारिश होने का अनुमान है। केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना जताई गई है। साथ ही तमिलनाडु में इस हफ्ते बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है, जिसके चलते इन राज्यों को गर्मी से कुछ हद तक राहत मिलने की उम्मीद है। अक्टूबर के पहले सप्ताह के शुरुआती दिनों में मानसून की विदाई की उम्मीद है। हालांकि इस बारिश से तेज गर्मी और उमस से कुछ समय के लिए राहत मिलना तय माना गया है।